सो हे गाइस, मैं आपको दोस्त कृष्णा से वीडियो के तौर में आपको बताने वाला हूँ 60,000 के अंदर अंदर एक पीसी बिल्ड के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस पीसी बिल्ड में हम प्रोसेसर यूज करने वाले हैं इंटेल कोर i5 10400 प्रोसेसर, 12 एम की कैश, अप टू 4.3 गीगाहर्ट्ज की बूस्ट क्लॉक। हम इसमें ग्राफिक्स कार्ड यूज करने वाले हैं Asus Cerebus GeForce GTX 1050 Ti, 4 GB OCI एडिशन, GDDR5 की रैम जी गेमिंग ग्राफिक्स कार्ड, Cerebus GTX 1050। हम रैम यूज करने वाले हैं XPG की डाटा DDR4 8 GB की दो स्टिक्स। तो मदरबोर्ड यूज करने वाले हैं गीगाबाइट की H41OM H अल्ट्रा डुएलेबल मदरबोर्ड। कूलर मास्टर हम पावर सप्लाई यूज करने वाले कूलर मास्टर MWE 650 प्लस बोर्ड रेटेड वर्जन 230 वोल्ट्स 80 प्लस लोड सर्टिफाइड। चिप्रोनिक्स की GX300 RGB मिड टावर ATX गेमिंग कंप्यूटर विद केस 120 मिलीमीटर के थीन फैंस के RGB फैंस के साथ। स्टोरेज की बात कर लें तो एक हम वेस्टर्न डिजिटल की ब्लू वो यूज कर रहे हैं हार्ड ड्राइव, और एक 256 GB की अडाटा की वो यूज कर रहे हैं SSD। कीबोर्ड माउस का हम कॉम्बो यूज कर रहे हैं एक साथ 900 वायर स्टीरियो गेमिंग हेडफोन्स और ये वाला माउस पैड। तो इसके साथ आपको वाईफाई ब्लूटूथ डोंगल लेना पड़ेगा, क्योंकि हमारे मदरबोर्ड जी में वाईफाई और ब्लूटूथ का ऑप्शन नहीं है, इसलिए तो आपको वाईफाई ब्लूटूथ के लेना पड़ेगा। आप ये लगा सकते हैं, पर हम वही वाला लेंगे, ये वाला। ये ओनली फॉर वाईफाई है, आप कोई ढूंढ लीजिएगा, ऑफलाइन मार्केट में भी मिल जाएगा आपको। तो तो ये हो गया हमारा पीसी बिल्ड। मैं आपको दिखा देता हूँ, इसका सब टोटल बना 59,773 रुपीज़। तो इसमें सब सारे कंपोनेंट्स आ गए हैं आपके। कोर i5 10th जनरेशन पीसी बिल्ड है ये। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वन गेमिंग एंड टेक रिलेटेड कंटेंट सबसे पहले देखने के लिए। तो मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए।